हेलो एंड वेलकम दोस्तों। तो स्वागत है नए कमाल के वीडियो में। तो आज हमारे पास जो डिवाइस है उसमें है स्पीकर की समस्या। तो दोस्तों अपने डिवाइस की आवाज़ मैंने आपको सुना दी है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी दबा देना। अगर आपका जो डिवाइस है उसका जो स्पीकर यानी कि फड़फड़ा रहा है, यानी क्लियर आवाज़ नहीं आ रही है, या फिर ज़्यादा ही स्लो आवाज़ हो गया है, तो इस प्रकार से आप अपने डिवाइस को रिपेयर कर सकते हैं। यदि आपका जो डिवाइस है उसका स्पीकर ख़राब ही हो चुका है तो भी आप इसी प्रकार से रिपेयर कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो को शेयर भी कर देना। तो चलिए सबसे पहले जो हमारा डिवाइस है इसका जो बैक पैनल है उसे खोल लेते हैं। और जो हमारा डिवाइस है वो है Redmi Note 10। Redmi Note 10 में जो बैक पैनल होता है उसमें जो बैक पैनल प्लास्टिक का होता है, यानी कांच का बैक पैनल नहीं होता है, यानी ग्लास मटेरियल का नहीं होता है, वो होता है सिर्फ प्लास्टिक मटेरियल का, जो कि आसानी से निकल जाएगा। हालांकि यहाँ पे देखिए मैं हीटिंग का भी इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ, मैं किसी भी एयर हॉट गन मशीन से इसे नहीं खोल रहा हूँ। नॉर्मली जो टूल है मैं उसकी सहायता से ही इसको निकाल रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं हॉटिंग लगाऊंगा इस पर तो जो प्लास्टिक के पैनल जो होते हैं उनमें दिक्कत रहती है, वो पिघल जाते हैं हल्के हल्के कभी कभार। तो इसलिए मैं यहाँ पर हीटिंग का इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। और अगर ये कांच का या ग्लास का होता तो वो बिना हीटिंग के नहीं निकलता, क्योंकि वो निकालने में टूट जाता। तो इसलिए मैंने नॉर्मली इसे आसानी से निकाल लिया है। आप भी इसी प्रकार से निकाल सकते हैं। हालांकि आपको ज़बरदस्ती नहीं करनी है। आपके पास कोई टूल वगैरह है या इस प्रकार की कोई पत्ती है तो उसी से निकालना, या फिर प्लास्टिक के किसी कार्ड वगैरह से निकालना, तो आसानी से निकल जाएगा आपका जो बैक पैनल है आपके डिवाइस का। उसके बाद इसके जो भी स्क्रू हैं वो निकालने हैं। मैं आपको इसकी 2 बार आवाज़ चेक करा दूंगा। यहाँ पे देखो मैंने आपको चेक कराया था तो आवाज़ जो है हालांकि क्लियर थी लेकिन काफ़ी स्लो थी। और जो नीचे वाला माइक स्पीकर है उसमें स्लो थी, लेकिन ऊपर वाला जो स्पीकर था उसमें थोड़ी फड़फड़ा भी रही थी आवाज़। तो देखिए ये जो डिवाइस है इसके स्क्रू निकाल लिए थे, लेकिन जो इसका जो कैमरा प्रोटेक्टर है यानी कैमरा लेंस लगे हुए हैं उसके नीचे भी 2 स्क्रू होते हैं। कुछ स्क्रू निकालने के बाद आपको कैमरा प्रोटेक्टर निकालना होगा, उसके बाद आपको उसके नीचे के स्क्रू निकालने होंगे। तो ये देखिए इसके स्क्रू निकल चुके हैं। उसके बाद जो बाकी के जो स्क्रू रह गए हैं उनको भी निकालेंगे बड़ी आसानी से। तो ये देखिए सारे के सारे स्क्रू लगभग निकल चुके हैं। उसके बाद जो मिड फ्रेम होता है डिवाइस का हमारे का उसको निकालना है। उसे निकालने से पहले मैं इसकी जो सिम है सिम को निकाल ले रहा हूँ, क्योंकि जो सिम ट्रे है वो नहीं निकालेंगे तो ये नहीं निकलेगा। ये देखिए मैं नाखून की सहायता से निकाल रहा हूँ। आपके अगर नाखून हल्के बड़े हैं तो आप भी निकाल सकते हैं। यदि आपके नाखून बड़े नहीं हैं तो किसी टूल की मदद से आप अपने डिवाइस का जो मिड फ्रेम है उसको निकाल सकते हैं। हमारा डिवाइस है वो पूरी तरह से ओपन हो चुका है। ये Redmi का Note 10 डिवाइस है। मैं आपको फिर से एक बार कंफर्म करा दे रहा हूँ। ये देखिए इसकी जाली हटी हुई है पहले से ही ऑलरेडी। इसको क्लीन करेंगे हल्का सा, क्योंकि जाली तो इस पर है ही नहीं, तो इसमें हो सकता है धूल भी चली गई हो। नीचे वाला जो स्पीकर है उसकी जाली लगी हुई है तो उसको भी क्लीन करेंगे और देखेंगे ये किस प्रकार से काम करता है। ये देखिए इसका जो स्पीकर है मैं इसको बाहर निकाल ले रहा हूँ। जो हमारा जो डिवाइस है उसका जो ऊपर के साइड का जो स्पीकर है, क्योंकि जो Redmi Note 10 होता है उसमें डुअल स्पीकर होते हैं। तो ये देखिए इसका जो स्पीकर है इसको निकाल के मैं यहाँ से क्लीन कर लूँगा, क्योंकि जो ज़्यादातर दिक्कत जो होती है वो धूल या गंदगी जाने की वजह से होती है। ये मैंने क्लीन कर दिया है यहाँ से। यदि आपका डिवाइस क्लीन करने के बाद भी क्लियर वॉइस नहीं देता है, यानी कि जो साउंड क्लियर नहीं आता है, तो आपको उस डिवाइस का स्पीकर चेंज करना पड़ेगा। यदि आपके पास कोई डिवाइस है जिसमें इस प्रकार की दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं उसका समाधान आपको बता दूंगा, या फिर मुझे इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज यानी DM कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद हमने जो हमारा मेन स्पीकर है वो निकाल लिया है, यानी नीचे की साइड वाला जो स्पीकर होता है वो निकाल लिया है। थोड़ा जूम करके दिखा रहा हूँ इसकी। तो देखिए जाली जो है ये बिल्कुल ख़राब हो चुकी है। मेरे पास और दूसरी जाली नहीं है तो मैं सिर्फ इसकी जाली हटा के ऐसे ही लगा दूँगा, ताकि जो आवाज़ जो है वो क्लियर और लाउड हो जाए। ये देखिए जाली इसकी बेकार हो चुकी थी बिल्कुल, तो मैं इसकी जाली को हटा दे रहा हूँ। हालांकि मेरे पास जो ज़्यादा केस आते हैं वो Redmi के डिवाइस की ज़्यादातर केस आते हैं इस कंडीशन में कि जाली बंद हो जाने की वजह से जो साउंड होता है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। ये देखिए इसकी जाली हटा दी है मैंने, और उसके बाद इसके जो रिंगर डिब्बी है उसको मैं लगा दे रहा हूँ, और उसके बाद इस पर एक स्क्रू लगा दूंगा, और उसके बाद मैं आपको इसकी वॉइस चेक कराऊंगा। तो ये देखिए मैंने इसका जो स्क्रू है वो लगा दिया है, और उसके बाद आपको इसकी वॉइस चेक कराएंगे। इसका जो कनेक्टर पत्ता है उसको भी ठीक से चेक कर ले रहा हूँ। उसके बाद इसकी वॉइस चेक कराते हैं आपको। ये देखिए इसकी वॉइस कितनी लाउड हो चुकी है।
अभी जो वॉइस मैंने चेक कराई थी वो आपको ऊपर के स्पीकर की कराई थी, जो कि थोड़ा दबाने के बाद चल रहा था, क्योंकि जो उसका ऊपर जो स्क्रू लगे हुए थे वो लगे हुए नहीं थे, तो कोई कनेक्टर जो था उसका कनेक्ट हो जाता था तो चल जाता था, इसलिए जो कभी स्लो आ रही थी आवाज़ और लास्ट में आपको जो क्लियर वॉइस सुनाई दी होगी। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने आपको ये आवाज़ चेक करा दी, उसके बाद इसका मिड फ्रेम लगाएंगे और इसको एडजस्ट करेंगे, क्योंकि जो हमारे स्पीकर थे वो ख़राब नहीं थे। क्लीन करने के बाद ही इसकी जो वॉइस है वो क्लियर और लाउड हो चुकी है। उसके बाद मिड फ्रेम जो है उसको लगाएंगे और उसके बाद इसके जितने भी स्क्रू हैं उनको लगाएंगे। तो सबसे पहले मिड फ्रेम एडजस्ट करते वक्त ये ध्यान रखना होगा आपको ज़्यादा ज़ोर से दबाना नहीं है, ताकि जो आपका जो डिवाइस है उसका जो टच वगैरह पर असर ना पड़े। तो बड़े आसानी से इसको दबाना है और उसको कनेक्ट कर देना है। आप उसके बाद आपको जो फिंगरप्रिंट का जो पत्ता है जो कि मिड फ्रेम में एडजस्ट होता है उसको भी लगा लेना है, और उसके बाद जो स्क्रू हैं जितने भी आपके डिवाइस में उनको लगाएंगे। सबसे पहले आपको 2 स्क्रू लगाने हैं, क्योंकि आपका जो कैमरा जो लेंस है उसका जो मॉड्यूल है उसके नीचे 2 स्क्रू लगे हुए थे, तो सबसे पहले वो लगा लिए हैं हमने, और उसके बाद लगाएंगे बाकी के सारे स्क्रू, क्योंकि जो कैमरा मॉड्यूल है उसमें भी स्क्रू लगाने होंगे। तो पहले उसके नीचे भी 2 स्क्रू लगाने पड़ते हैं, वो भी लगा लिए। उसके बाद सारे के सारे स्क्रूओं को लगाएंगे। हमारा जो डिवाइस है उसके जो ऊपरी साइड के जो स्क्रू हैं वो लग चुके हैं। उसके बाद अब नीचे की साइड के जो स्क्रू हैं उनको भी लगा ले रहे हैं, बड़ी आसानी से लग जाएंगे। हालांकि सारे के सारे स्क्रू लग चुके हैं, और उसके बाद इसका जो सिम कार्ड है या सिम ट्रे है उसको लगाएंगे डिवाइस में। तो ये देखिए सिम कार्ड भी मैं लगा चुका हूँ इसमें लगभग, और उसके बाद जो हमारा बैक पैनल है उसको लगाएंगे इसमें। बैक पैनल लगाने के लिए आपको जो अपना डिवाइस है उसका बैक पैनल ग्लू की मदद से चिपकाना होगा, क्योंकि अगर आप ग्लू की मदद से नहीं चिपकाएंगे तो ये बैक पैनल बाहर की तरफ निकल आएगा, यानी कि दोबारा से छूट जाएगा। यहाँ पे मैं वाइट कलर की ग्लू लगा ले रहा हूँ, और वाइट कलर की ग्लू लगाने के बाद इसका जो बैक पैनल है उसको लगाएंगे बड़ी आसानी से। लास्ट में मैं आपको वॉइस भी सुनाऊंगा, इसकी जो नीचे का माइक स्पीकर है उसकी जो आवाज़ है वो कितनी क्लियर और लाउड हुई है। तो ये देखिए इसका जो बैक पैनल ये भी बड़ी आसानी से एडजस्ट हो जाएगा, क्योंकि ये जो बैक पैनल है मैंने हीट करके नहीं निकाला था। अगर मैं हीट करके निकालता ये हल्का फुल्का टेढ़ा या इधर उधर हो जाता तो फिर सही से एडजस्ट भी नहीं हो पाता। दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए वीडियो को ज़्यादा आगे नहीं खींचेंगे। तो यहाँ पे बैक पैनल मैंने लगा दिया है। उसके बाद इस पर रबर बैंड अप्लाई कर दूँगा, ताकि जो बैक पैनल है अपनी पोजीशन पर फिक्स हो जाए। रबर बैंड लगाने के बाद मैं आपको इसका जो वॉइस है यानी कि इसका जो साउंड है वो सुनाऊंगा। तो चलिए एक बार साउंड टेस्ट कर लेते हैं इसके नीचे वाले स्पीकर का। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।